हमने पत्य बड़े बड़े किले नहीं बनाये, खालिस मिट्टी से संसार बसाया है, हम अधना से लोग, हमारी क्या बेसाथ कि हम जंगल बनाये, जंगल ने हमें बनाया है, वही हमारा गुरू, साथी, जीवन, सूखे पत्तों की चर्मराहट से जंगल का मन भापते हैं, नदी में डुबो कर पेडों ने लिखी जो कहानी पहाडों के सीने पर हम वो बाचते हैं, गोण, बैगा, मडिया, भील, कोली, सहरिया, पांचवी अनुसूची में सिमट जाएं, इतनी लगु नहीं, विशाल हमारी काया है, नारी मुक्ती, सशक्तिकरण, निरर्थक शब्द हैं, हमारे औरत आदमी में सिर्फ उतना ही परक है, जितना प्रकृती ने बनाया है, तुम तो अपनी रहस में शरीर की बाते तक करने से हिचकिचाते हो, और हमारी परंपराओं, संसकारों का खुला पंदेख भौचक के रह जाते हो, फिर भी हम पुरातन और तुम आधुन और काबिल लोग, क्योंकि तुम्हारे लिए आदिवासी यानि आधे नंगे जाहिल लोग, हम तुम्हारे लिए शोध की वस्तु हैं, अच्छा है, यदि तुमने हमें समझ लिया, तो खुद को हम जैसा होने से रोप नहीं पाओगे, जान जाओगे, तुम बेशक सिकंदर हो, हम अरस्तु हैं, तुमने हमारे जंगल हतियाए, अब हमें बचाने की सारी उठा पटक कहीं और न सियासी हो जाए, कुछ देर कुछ छोड़ो किताबें, पढ़ो जंगल, प्रकृती में जश्न होगा उस दिन, जिस दिन सब आदिवासी हो जाएं